देखा एक बच्चा प्यासा था और उसके पास पानी नहीं था। उन्होंने उस बच्चे से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? बच्चे ने जवाब दिया, मेरा नाम अब्दुल्ला है। हज़रत उमर फ़ारूक ने अब्दुल्ला को अपने कंधे पर बैठाया और पानी लेने के लिए घर गए। उन्होंने अब्दुल्ला को पानी पिलाया और उसके साथ खेलने लगे। अब्दुल्ला ने पूछा, आप कौन हैं? हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा, मैं उमर फ़ारूक हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी। अब्दुल्ला ने कहा, मैं आपको अपने घर पर लंच के लिए दावत देता हूँ। हज़रत उमर फ़ारूक ने कबूल किया और अब्दुल्ला के साथ उसके घर गए। अब्दुल्ला की माँ ने लंच बनाया था, लेकिन वो बहुत गरीब थी और खाने में कुछ खास नहीं था। हज़रत उमर फ़ारूक ने खाना खाया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। उन्होंने अब्दुल्ला और उसके घर वालों को महफूज रखने की दुआ की। हज़रत उमर फ़ारूक की महफूजिया और इंसानियत का ये अलम देखकर अब्दुल्ला और उसके घर वाले बहुत खुश हुए। हज़रत उमर फ़ारूक ने अपने अमल से दिखाया कि सच्चा मुसलमान हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता है। बच्चे भी इन्हें अपना